सो गाइस पहले तो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस आज इस वीडियो में मैं ब्लीप स्क्रीन और ब्लीप साउंड बताऊंगा काइन मास्टर में भाई कहाँ से मिलेगी वो आपको ब्लीप स्क्रीन और साउंड। गाइस चलते हैं, पहले मैं आपको प्रीव्यू दिखा देता। सो गाइस ये मैं बताता हूँ साउंड इफ़ेक्ट किस काम आता है। साउंड इफ़ेक्ट आता है जहाँ पे किसी वीडियो में बैड साउंड्स आते हैं, मतलब बैड वर्ड्स आते हैं। सो गाइस देखते रहिए और ब्लीप स्क्रीन में आपको दिखा देता हूँ। सो गाइस फिर स्टिकर्स में जाइए ब्लीप स्क्रीन के लिए, और जब मैं जाता हूँ आ जाइए। सो गाइस फिर आपको ये ब्रॉडकास्ट डैमेज मिलेगा, उसको डाउनलोड करना है और लगा देना है ये वाला ब्लीप स्क्रीन वाला। अब हमें गाइस स्क्रीन तो मिल गई, अब साउंड इफ़ेक्ट देखते रहिए। साउंड इफ़ेक्ट के लिए आप जाइए SFX, पहले तो ऑडियो पे जाइए, फिर SFX पे जाइए, फिर आप ये डाउनलोड कीजिए टीवी सीन वेव्स। सो गाइस सिंपली गेट मोर पे जाइए, जो निशान दिख रहा था आपको। फिर गाइस साउंड इफ़ेक्ट्स पे जाइए। फिर गाइस ये गाइस मैं TVN इलेक्ट्रॉनिक्स में है ये गाइस, देख सकते हो मैंने जूम भी कर दिया टीवी सीन वेव्स। सो गाइस इसको डाउनलोड करके वीडियो पे यूज़ कर लो। खाली ये साउंड इफ़ेक्ट उस पर भी ऐड कर सकते हैं, ये बीप जो भी है ब्लीप वाला साउंड इफ़ेक्ट गाइस। सिंक सीन 1 के आप लगा दोगे। फिर गाइस आप खाली बैड वर्ड पे भी यूज़ कर सकते हैं इसको, जहाँ पे बैड वर्ड आते हैं, या गाइस स्क्रीन पे ब्लीप स्क्रीन पे यूज़ कर सकते हैं जैसे मैंने बता दिया। सो गाइस वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, और गाइस पहली बार मैं लाइक एम रख रहा हूँ सिर्फ 8 लाइक्स। सो गाइस प्लीज़ इस वीडियो पे 8 लाइक्स पूरे करा देना। सो गाइस वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।